नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल पर। आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाला हूं। ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर होने वाला है कि बकरी फार्म जो है, किसी भी एक नए फार्मर को, नए पालक को जो बकरी पालन करना चाहता है तो किस महीने से शुरू करना चाहिए और किस नस्ल का पालन किस जगह पर किया जाए जिससे अच्छा परिणाम मिले। तो आज मैं इसी के ऊपर डिस्कशन करूंगा। मनोज जी से कुछ क्वेश्चंस पूछूंगा, जो उनका एक्सपीरियंस है उनसे साझा करूंगा। तो स्वागत है मनोज जी मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका। और आज मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आते रहते हैं और आपके पास भी लोगों के फ़ोन आते हैं कि भाई किस समय पर बकरी पालन जो है वो शुरू किया जाए, सही समय क्या होता है, ताकि जो शुरुआत के समय पर क्लाइमेट चेंज का असर बकरियों पर देखने मिलता है तो वो कम से कम हो और बेहतर रिजल्ट मिले। फिर मैं आगे चल के आपसे ये भी जानूंगा कि किस नस्ल का पालन किस राज्य पर या किस जगह पर किया जाए जिससे अच्छा परिणाम मिले हमारे किसान दोस्तों को। तो थोड़ा सा इसके बारे में मुझे बताइए कि किस मंथ से या किस समय से बकरी पालन किसी भी किसान को करना चाहिए। ठीक है हरे जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सभी किसान भाइयों को नमस्कार करता हूं। देखिए, आपका ये जो क्वेश्चन है ये बहुत अच्छा है और किसानों के हित में है। तो जैसा आपका ये कहना है कि भाई किस नस्ल से बकरी पालन चालू किया जाए, किस समय में किया जाए, तो मेरा मानना है कि बरसात जैसे ख़त्म होता है, अक्टूबर का लास्ट सीज़न चलता है, बरसात पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। इस सीज़न में हमारे मध्य प्रदेश में 2-3 नस्लें हैं जो बहुत अच्छी सरवाइव करती हैं। जी सर। साथ में छत्तीसगढ़, यूपी में भी ये एक सही वेदर होता है, तो यहाँ खूब आराम से इनको हम कर सकते हैं। जैसे आप मेरे पीछे देख रहे हैं, मेरे पास सेट में जमुनापारी बकरी, प्रेग्नेंट बकरी का लॉट है, जो अभी मध्य प्रदेश में छतरपुर में मेरे फार्मर को जाना है। जी जी। तो ये एक ऐसी नस्ल की बकरी, एक तो सुंदर बहुत होती है, खुराक के हिसाब से भी इसका अच्छा मेंटेनेंस है। इसको हम एक टाइम स्टॉल फीडिंग कराते हैं, एक टाइम इसको अपने ही एक क्षेत्र में इनको भ्रमण कराते हैं, घुमाते हैं। मतलब फ्री रख कर इनको चराने के लिए हैप्पीनेस रखते हैं कि जो ओपन एरिया में रहें, अपना डाइजेशन सही कर सकें और थोड़ा सा इनको एक खेलने कूदने के लिए स्पेस भी मिल जाए। मतलब जो उन्होंने खाया हुआ है तो उसको पचा सके, हाँ, इजीली डाइजेस्ट कर सके, पचा सके। तो ये बहुत ही अच्छा बात बताई इन्होंने कि भाई अगर आप स्टॉल फीडिंग करा रहे हैं तो साथ ही साथ उनको कम से कम 3 से 4 है ना घंटे के लिए उन्हें खुला करके छोड़ें, ताकि जो उन्होंने खाया हुआ है उसे इजीली क्या कर सके, आसानी से पचा सके। तो इससे क्या होता है, इनका ग्रोथ अच्छा होता है। क्योंकि देखिए क्या है, जिस जानवर का पेट सही, लीवर सही है, वो ग्रोथ बहुत अच्छा करेगा। आपने स्टॉल फीडिंग करा दिया और उसको घूमने को स्पेस नहीं दिया, डाइजेशन को समय नहीं दिया, तो वो क्या करता है, पचता नहीं है और वो अंदर अंदर उनको विकार उत्पन्न करता है। क्योंकि स्टॉल फीडिंग में ज़्यादातर दाने का मात्रा होता है, सूखे चारे का होता है। अब ये पचेगा, पचने के लिए इनको एक ओपन एरिया चाहिए जो घूम सकें, आराम से खेल सकें। छोटी सी जगह में रखना ठीक है, लेकिन इनको घूमने के लिए आपको एक छोटा सा स्पेस एरिया जो बाड़े के रूप में आपको देना चाहिए। दूसरा, इनके साथ में आप सिरोही कर सकते हैं, बारबारी से कर सकते हैं। लेकिन जो हमारे बकरी पालन में सबसे ज़्यादा जो डिमांड में है वो जमुनापारी की रहती है। आप देख रहे हैं ये सारा जो हमारा लॉट है ये जमुनापारी का, और ये 95% वाइट होता है। कोई भी जानवर आपको वो नहीं रहेगा। और ये सब लगभग 60% 2 बच्चे देती है बकरी, 40% रेशो ऐसा है कि जो 1 बच्चा देती है। प्रेग्नेंट बकरियों का लाट है और इस सीज़न में प्रेग्नेंट बकरी से करने में हमें फ़ायदे क्या है, एक तो जो बच्चा हमारे यहाँ पैदा होगा बकरी से, वो इस क्लाइमेट में सेट रहेगा, किसी प्रकार का वेदर का नुकसान नहीं होगा उसको, ना ही वायरल इन्फेक्शन का कोई प्रकोप रहेगा, और बकरी को ग्रोथ में भी एक हेल्प मिलेगा। तो सर इसी से रिलेटेड मेरा एक क्वेश्चन है कि जैसे आपने बताया कि जो अक्टूबर का मंथ है, तो कौन कौन सी समस्याएं आ जाती हैं, ताकि आप जो ये आपने बताया कि भाई अक्टूबर का मंथ जो है ये बहुत अच्छा होता है, या कहा जाए तो बारिश के समय के बाद जो समय आता है, सर्दियों की जो शुरुआत का समय होता है, वहाँ पर बकरी पालन शुरू किया जा सकता है। तो शुरुआत के समय पर किसान को कौन कौन सी परेशानियाँ आती हैं, है ना, इनका ध्यान रखें, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए। तो ये थोड़ा सा अपना
आगे हो जाएगा ये क्वेश्चन कि भाई देखिए, आपका कहना सही किसानों के हित में है कि भाई बरसात ख़त्म हुई और ठंडे स्टार्ट हुई, इस समय हम बकरियां पालन करते हैं तो क्या क्या परेशानी आई। इसमें क्या होता है, जब बरसात ख़त्म होता है उसके बाद हम इनको FMD का भी एक टीका लगाते हैं, इंथ्रोटॉक्सिमिया का, क्योंकि ये 6 महीने का सर्कल चलता है, तो हम इनको टीके भी आसानी से कर सकते हैं। दूसरा, मौसम भी शुष्क हो जाता है, पानी की कमी के कारण इनको मौसम अच्छा मिलता है, खेलने के लिए भी, घूमने के लिए भी अच्छा मिलता है। साथ साथ इनको जो हम स्टॉल फीडिंग कराने के बाद बाहर ओपन एरिया देते हैं तो इनके स्पेस भी अच्छा है, कुछ धूप का भी इनको मिल जाता है। तो इस समय इनको सेटअप होने में बहुत सी चीज़ ऐसी हैं जो हमें एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ती। मेडिसिन का खर्च बच जाता है, हमारा फूड का खर्च बच जाता है। तो इस हिसाब से आप इनको इस सीज़न में स्टार्ट करने में कोई भी नए फार्मर को बहुत कम बीमारियों का, बहुत कम परेशानियों का सामना करने को। जी, मेरा क्वेश्चन वही था कि सर, क्योंकि बारिश में बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो वायरल इन्फेक्शन के तौर पर फैलती हैं, जो अपन को समझ में नहीं आता है। और बारिश बकरियों की जो सबसे बड़ी दुश्मन है कहा जाए तो नमी होती है, नमी और शीत। नमी और शीत जो होती है वो बकरियों की दुश्मन मानी जाती है, क्योंकि जो ज़्यादातर बीमारी होती है कहा जाए सर्दी जुकाम, तो ये इन्हीं की वजह से होती है, नमी होने की वजह से। तो सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे मेरा ये क्वेश्चन फिर से वही है कि शुरुआत के समय अगर कोई फार्मर शुरू करना चाहता है तो किन विशेष बातों का उसको अपने दिमाग पर रखना चाहिए कि ये बातें मुझे बकरी फार्म शुरू करने से पहले मुझे पता होनी चाहिए। देखिए, ये जो आपने है एक मेडिसिन का पार्ट है। मेडिसिन का पार्ट ऐसा है कि हम जो नया बकरी पालन स्टार्ट करना चाहते हैं तो हम अपने सेटअप फार्म के पास कुछ एंटीबायोटिक मेडिसिन, कुछ लोशन, कुछ टैबलेट ऐसी जो इनको वैकल्पिक हमें दे सकें, ये एक स्टॉक में रखना। दूसरा, हमें उनका ज्ञान होना चाहिए कि किस काम में हमें क्या दवाई देनी है, क्योंकि हम जब किसी फार्मर से या किसी अदर जगह से, अदर स्टेट से जानवर लेके आते हैं तो उनको आने के 1-2 दिन बाद जो इनको इफ़ेक्ट आता है, पानी परिवर्तन, खाने का सिस्टम वहाँ का दूसरा है, यहाँ का दूसरा है, फिर इसको कैसे खिलाना है, ढालना, तो ये लगभग 15 दिन का प्रोसीजर होता है। 15 दिन के बीच में ही सारी परेशानी आती है। तो हमें विशेषकर ध्यान ये देना कि हमारे जानवरों को किसी प्रकार का कोई वायरल इन्फेक्शन नहीं आने पाए। अगर आता है, आपको 1-2 में अगर लक्षण ऐसे समझ में आते हैं कि इनको कुछ नुकसान है, तो ये जो समय है हमें स्टार्ट करने का, तो ये जो ठंड का समय स्टार्ट होता है शुरुआती, ये एक कहने चाहिए बकरी पालन के लिए बहुत अच्छा समय होता है। इसके 3-4 समय होते हैं, जैसे ठंड स्टार्ट शुरुआत में हम कर सकते हैं, फिर ठंड ख़त्म होती है तो हम स्टार्ट कर सकते हैं, बरसात आने के पहले हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस ऐसे कुछ समय हैं जो इन मौसम में सबसे अच्छा जो समय माना गया बकरी पालन के लिए। मेरे अनुभव में आज लगभग 8 से 10 साल हो गए, तो मुझे ठंड के समय करने में ज़्यादा फ़ायदा हुआ। मैं कोई भी फार्मर को अगर हमने सप्लाई किया है बकरी, तो ठंड के समय में ज़्यादा अधिकतर की है, तो जिनके पास जो परेशानी बहुत कम मात्रा में, कहना चाहिए 100 में से 1% को ही कुछ ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ा होगा, लेकिन अदर समय में तो उनको थोड़ा सा ज़्यादा परेशानी होती। तो ऐसे में आप अभी देखने लॉट आया है हमारा, 1 हफ्ते से लॉट है, किसी प्रकार से कोई वीकनेस नहीं, कोई वायरल इन्फेक्शन नहीं, तो ऐसे फार्मर के पास भी होता है। तो हमें इसको इस समय में स्टार्ट करें, ठंड के समय में, तो हमें अच्छा फ़ायदा होगा। सर किसी भी फार्मर के लिए जो नया है एकदम, हाँ, ट्रेनिंग कितना प्रभाव डालती है, कितना इम्पैक्ट डालती है कि भाई उसके लिए कितनी ज़रूरी हो जाती है ट्रेनिंग लेना गोट फार्मिंग के लिए? क्योंकि बहुत सारे किसान जो MP छत्तीसगढ़ से मूलतः पाए जाते हैं, तो ये खेती किसानी करते हैं, पशुपालन के बारे में जानकारी है जी, जहाँ तक मेरा मानना है। तो आपका क्या मानना है कि भाई कॉमर्शियल पर्पस के हिसाब से फार्मिंग करने के लिए, है ना, या बड़े पैमाने में बकरी पालन करने के लिए ट्रेनिंग कितनी मदद करती है और किस तरह का ज्ञान होना एक फार्मर के लिए अनिवार्य हो जाता है? देखिए हरीश जी, आपका ये सबसे अच्छा सवाल है। ट्रेनिंग इसलिए अनिवार्य है कि आज हम शिक्षा ले लें, व्यवसाय ले लें, व्यापार कोई भी सेक्टर ले लें, किसी चीज़ का अगर हमें अनुभव नहीं, अगर हम उस चीज़ को करते हैं तो हमें नुकसान ज़्यादा होता है। हम अगर बकरी पालन करना चाह रहे हैं, ये एक व्यवसाय है, इसको हम अपने ऊपर पैसा खर्च कर रहे हैं कि अगर हम उस चीज़ को अच्छी तरीके से ज्ञान रखते हैं तो हम आने वाली समस्याओं से लड़ने के लिए हम उसमें तैयार रहेंगे। तो ट्रेनिंग एक
तो ट्रेनिंग किसी भी बकरी पालक के लिए कितनी महत्वपूर्ण हो सकती है, कितनी ज़रूरी हो सकती है कि ये आप लोगों ने जाना। और साथ ही साथ इस वीडियो में ये जाना कि कोई भी किसान जो नया फार्म शुरू करने वाले हैं तो किस सीज़न में, किस मौसम में शुरू करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा ये जाना, क्योंकि उस समय पर ज़्यादा से ज़्यादा हमको ये लाभ मिलेगा कि परेशानियां हमको कम आएंगी। जैसे बकरियों में होने वाली बीमारियां हैं, इन्फेक्शन है, ये कम होते हैं। तो इस वीडियो में ये भी जाना आप लोगों ने। और मेरी ये किसान दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि अपना फार्म शुरू करने से पहले किसी भी अपने आसपास के क्षेत्र में किसी भी फार्मर के पास जाकर उससे एक बेसिक ट्रेनिंग ज़रूर लें और कम से कम 3-4 फार्म ज़रूर विजिट करें और उनसे ये अनुभव लें कि भाई कहाँ से वो माल लाए थे, कैसे माल उन्होंने लाया, फिर क्या क्या परेशानी आई और कैसे फिर उन्होंने अपने फार्म पर इन सभी सारी बकरियों को ढाला, क्या फीड देते हैं, किससे बढ़िया ग्रोथ होती है। इन सारी चीज़ों के बारे में, इन सारे महत्वपूर्ण पहलुओं के बारे में आप उनसे जानकारी जुटाएं। मेरी एक रिक्वेस्ट है कि ट्रेनिंग का भी शेड्यूल अगर आपको लगता है कि मुझे ट्रेनिंग लेनी चाहिए तो ज़रूर दोस्तों आप ट्रेनिंग ज़रूर लें। अपने आसपास के क्षेत्र में जो भी संस्थान हो, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो, आप उनसे ट्रेनिंग ज़रूर लें। उससे होगा ये कि जो आप इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं तो ये श्योरिटी हो जाएगी कि उसमें लॉसेस कम होंगे, क्योंकि जो अकस्मात जो घटनाएं होती हैं या परेशानियां आती हैं आप उनसे इजीली क्या कर पाएंगे, रिकवर कर पाएंगे, उनसे आप उबर पाएंगे। नहीं तो क्या होता है, वहीं से किसान दोस्त जो होते हैं हमारे डिमोटिवेट होकर किसी और बिजनेस की तरफ स्विच कर देते हैं। क्योंकि देखिए जितना अच्छा मुनाफा भी है बकरी पालन में उतना ही ज़्यादा लॉस है। आपका ऐसा भी हो सकता है कि एक ही लॉट का लॉट आपका पूरा एक साथ ही ख़त्म हो सकता है। तो इन सारी चीज़ों को अपने दिमाग पर रखते हुए आपको अपना बकरी फार्म जो है वो शुरू करना है। तो मैं कुछ इसी तरीके की बकरी पालन संबंधित जानकारी लेकर आता रहता हूं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आप अपनी परेशानियां भी मेरे साथ साझा कर सकते हैं, या कोई भी जानकारी आपको हो या कोई भी क्वेश्चंस आपके दिमाग पर हो वो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं या मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पर फ्लैश होता हुआ दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन है सभी किसान दोस्तों तक पहुंच सके। थैंक यू वेरी मच।